उम्र सारी। ये शार्ट सी 2-2.5 मिनट की वीडियो है। इसमें आपकी यूट्यूब की वीडियो को इम्प्रूव करवाने का एक ऐसा राज मैंने बताया है जैसा आज तक आपको किसी ने भी नहीं बताया होगा, और ऐसे साउंड इफेक्ट जो कहीं पर भी आपको नहीं मिलेंगे। वेलकम दोस्तों, आप अक्सर सोचते होंगे जैसे खिज़र उमर के ड्रामे उनमें फनी वॉइस इफेक्ट कहाँ से वो लाता है। इस तरह के वॉइस इफेक्ट कॉपीराइट फ्री होते हैं, वो कोई भी यूज़ कर सकते हैं अपने वीडियो में। आपको भी वो ज़रूरत होंगे टिकटॉक की वीडियोस या फनी कॉमेडी ड्रामा बनाने के लिए या यूट्यूब की किसी भी वीडियो के साउंड इफेक्ट बनाने के लिए। इस तरह के साउंड इफेक्ट यूज़ करने के बहुत फ़ायदे होते हैं। एक तो चैनल पर बहुत ज़्यादा व्यूज़ आते हैं, जो आपकी वीडियो देखते हैं एंड तक पूरी देखते हैं और उसको आपकी वीडियो इंटरेस्टिंग लगती है। यूट्यूब में एक काउंट होता है सिस्टम रिटर्निंग व्यूज़। ऐसे साउंड इफेक्ट की वजह से व्यूज़ रिटर्न होकर दोबारा से भी आते हैं और चैनल बहुत जल्दी ग्रो हो जाता है, वॉच टाइम पूरा हो जाता है और चैनल सब्सक्राइबर बहुत बढ़ जाते हैं। हर कोई वीडियो जो देखता है लाइक करता है, पहले से वीडियो लाइक नहीं करते, वीडियो की क्वालिटी वीडियो को लाइक करवाती है। तो सिंपल ये है कि ऐसे साउंड इफेक्ट जैसे खिज़र उमर के ड्रामों में यूज हुए अक्सर आपने देखे हैं, जैसे उम्र सारी ऐसे कहता है, जैसे और बहुत सारे इफेक्ट हैं जो फेमस वायरल इफेक्ट हैं यूट्यूब के। अक्सर यूट्यूबर लोग अपनी वीडियोस में ये साउंड इफेक्ट यूज़ करते हैं। आपको अपनी वीडियोस में ये साउंड इफेक्ट यूज़ करने के लिए कहाँ से मिलेंगे? ऑडियो में डाउनलोड करें। कहाँ से डाउनलोड करना है? कॉपीराइट फ्री ऑडियो का मैंने अपनी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से लिंक पर इजीली क्लिक करके डाउनलोड करके आप अपनी वीडियो में फ्री होकर यूज़ करो। कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा और आपकी वीडियो की क्वालिटी पहले से बहुत बढ़ जाएगी। जो वीडियो आपकी देखेगा वो लाइक भी करेगा और एंड तक आपकी वीडियो देखेगा। ये एक बार लगाकर आप एडिट करके देखें। मेरी वीडियो जो है और टॉपिक ये, इस वीडियो में हम वो यूज़ नहीं कर सकते। अगर मैं उस तरह की वीडियो बनाऊं तो वो मुझे चाहिए होंगे, लेकिन इस वीडियो में भी अगर हम यूज़ करें तो भी वीडियो की क्वालिटी इंप्रूव हो जाएगी। डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ पर मैंने कॉपीराइटेड फ्री साउंड इफेक्ट, फनी साउंड इफेक्ट, यूट्यूब फनी साउंड इफेक्ट 2024-25 ये जो मोस्टली कॉमेडी ड्रामाज में यूज़ होती है, जैसे खिज़र उमर के ड्रामों में, और बहुत सारे इंडियन ड्रामाज यूज़ करते हैं और बहुत से यूट्यूबर ऐसी वॉइसेस यूज़ करते हैं। आप भी कर सकते हो। और बहुत से लोग कहते हैं कि हम ढूंढ रहे हैं, हमें नहीं मिल रहा। आज मैंने इस वीडियो में आप सब के लिए लिंक दे दिए, सिंपली लिंक पे क्लिक करो करके आप डाउनलोड कर दो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाजमी लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। नीचे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ पर टॉप पर ही मैंने कॉपीराइटेड फ्री फनी वॉइसेस वॉइस इफेक्ट जो खिज़र उमर और अक्सर ड्रामाज में यूज़ होता है उनका लिंक दिया है। वहाँ से इजीली एक क्लिक पर डाउनलोड हो जाएगा। वो डाउनलोड करके फ्री होकर हर जगह यूज़ करो, कहीं भी कॉपीराइट नहीं आएगा।